अस्सलाम वालेकुम जावियान। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है आपका? मैं ठीक हूँ। आपको पता है कि आज हम क्या करेंगे? आज हम करेंगे गेस द एनिमल चैलेंज। यस। क्या करेंगे हम? गेस द एनिमल चैलेंज। गुड बॉय। तो आवर फर्स्ट एनिमल, इसको हम अच्छी तरह से चलें। Which animal is this, Zavian? Lion. And what does lion says? Roar. Good boy. चलें जी, इसको हम वॉश करेंगे और गैस करेंगे। चलें जी, दिखाएं जावियान, which animal is this? Sheep. Good boy. And what does sheep says? चलें जी, show me. Which animal is this? Elephant. And what does elephant says? Trumpet. Good boy. Show me your elephant. Oh wow, it's too huge. अब हम नेक्स्ट एनिमल को गेस करेंगे, उसको वॉश करेंगे। दिखाओ कौन सा एनिमल। चलो ठीक है, रखो इसको। चलो दिखाओ मम्मा को। Which animal is this? And what does stag says? Pillow. Good boy. स्टैग की काफ़ी सारी साउंड्स हैं, बट हमने एक याद की है, वो है बिलो। इसको हम वॉश करेंगे और देन गेस करेंगे। ठीक है जावियान, वॉश करें इसको। चलें जी, विच एनिमल इज दिस जावियान? Cow. शो मी योर काउ। एंड व्हाट डज काउ सेज? Moo. गुड बॉय। चलें जी, शो मी विच एनिमल इज दिस? जावियान ने पहले ही बता दिया है। गुड बॉय। एंड व्हाट डज बियर सेज? ग्राउल। ग्राउल है बियर की साउंड। और यहीं पे हमारी वीडियो को हम एंड करते हैं। बच्चे मन सच्चे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जावियान सब्सक्राइब करें। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। गुड बॉय।